हे गाइस, वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शुभंकर 77 व्लॉग्स। तो देख सकते हो भाई, आज है सैटरडे और वेदर देखो भाई इतना सुहाना होके रखा है। तो ऐसा आज निकले आपकी मैडम जी के साथ, तो आपके मैडम जी को भी लेंगे भाई। लेकिन एक चीज़ है ना, बाइक में एक छोटा सा इशू है क्योंकि यहाँ पे इसका ब्रेक्स है ना बहुत ही मतलब एक अनयूजुअल साउंड मतलब एक प्रोड्यूस हो रहा है भाई। मतलब साउंड मतलब बहुत ही ज़्यादा खटक रहा है भाई ये साउंड, मतलब ऐसे चू चू टाइप कुछ ऐसा कुछ साउंड हो रहा है। तो ऑल्दो मैंने शोरूम पे फ़ोन किया था, फिर शोरूम वालों ने बोला कि आप आ जाइए, आपका जो ये डिस्क वगैरह है ये कुछ वॉश हो जाएगा, फिर ये आपका इशू सॉल्व हो जाएगा। तो उसके रिगार्डिंग अभी जा रहे हैं भाई शोरूम पे। चलो भैया, शोरूम भी बहुत ही जल्दी पहुंच चुके हैं भाई। चलो जाके सबसे पहले ना थोड़ा सा बात कर लेते हैं भाई। तो भाई बाइक का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया और क्लच भी मैंने थोड़ा सा लाइट कर लिया भाई। तो अभी चलो देखते हैं परफॉर्मेंस। तो गाइज अभी मतलब साउंड वगैरह कुछ नहीं आ रहा है भाई, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 10 मिनट का काम था भाई, वो हो गया। अभी बाइक जो है बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है भाई, बहुत ही अच्छा लग रहा है अभी चला के। मैडम जी को अभी सबसे पहले यहाँ से रिसीव करेंगे, उसके बाद जाएंगे भाई, क्योंकि आपके मैडम जी का ना कल है एग्ज़ाम, जो कि अपने आसाम पे जो होने वाला है ना ADRE का एग्ज़ाम। तो उनका मतलब आज सेंटर उनको देखना है ताकि कल उनको थोड़ा भी लेट ना हो। तो क्लच जो है ना भाई बहुत ज़्यादा लाइट हो चुका है भाई। अभी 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 मेरे को बहुत ही अच्छा लग रहा है भाई चला, क्योंकि पहले ना भाई हाथ में थोड़ा सा दर्द होता था भाई फर्स्ट सर्विसिंग के बाद, जैसा क्लच जो इसको किया था इन लोगों ने। तो ऐसा अभी तो मतलब कोई भी इशू मेरे को फेस नहीं करना पड़ रहा है भाई, क्योंकि अभी मतलब पूरा क्लच जो है पूरा लाइट हो चुका है, बहुत ही आराम लग रहा है अभी। ऐसा हाथ में भी कोई मतलब प्रेशर भी नहीं पड़ रहा है भाई। हमारे इस टाइम पे ना मतलब यहाँ पे इतना ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, जब सबको ऑफिस जाना होता है, सबको बहुत जगह जाना होता है भाई। लेकिन अपना तो भाई आज सेकेंड सैटरडे है, लेकिन फिर भी वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं क्योंकि मतलब अपना ऑफिस का थोड़ा सा रिक्वायरमेंट्स है भाई। तो अभी जाते हैं उस हिसाब से। भाई साहब सोचा नहीं था भाई इतना ज़्यादा ट्रैफिक रहेगा, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है ये तो। भैया यहाँ पे रुके थे, ऑफिस से फ़ोन आ चुका है कि भाई भैया आपको ना मतलब थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। तो भाई मतलब देखो आज निकले हैं तो भाई फिर से काम करना पड़ रहा है भाई साहब। मतलब क्या बोल सकते हो भाई, बी ए बैंकर इज नॉट इजी टास्क मैन। भाई यहाँ पे आज इतना ज़्यादा ट्रैफिक है, माँ कसम, मतलब क्या जो हो रहा है भाई उनको तो कुछ भी पता भी नहीं है भाई क्या चल रहा है यहाँ से। हैप्पी इंजीनियर डे, तो आज इंजीनियर्स का डे है शायद, तो इसलिए रास्ते फाड़ चीर फाड़ के बना रहे भाई। मतलब क्रेजी सीन्स है भाई, क्रेजी। तो देख सकते हो भाई आज अपुन ने ना हाफ शर्ट लगाया भाई, तो मतलब आज मौसम को मद्देनजर रखते हुए आज हाफ शर्ट लगाया भाई। प्लीज यार धूप मत निकलना, नहीं तो भाई अपने पूरा हाथ जो पूरा ही भाई काला पड़ जाएगा। क्या करके रख दिया भाई रास्तों को, मतलब ये तो रास्ता पूरा ही ठीक था भाई, पता नहीं क्या ही इंजीनियर्स डे है आज। आज आपका भाई ना भाई स्लीपर्स में आया भाई, देख सकते हैं क्रॉस वगैरह पहन के आए हैं भाई। तो आज जो है बाइक का जो इंजन का गर्मी है वो भाई पूरा अपना पैर पे पड़ने वाला है भाई साहब। भाई इस बाइक को लेके ना आप ऐसे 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 आराम से टॉगल कर सकते हो भाई। मतलब इस बाइक को है ना भाई आप बहुत ही अच्छे से बहुत ही इजीली मनूवर कर पाओगे भाई, इतना ज़्यादा मतलब ये बाइक मतलब बेस्ट है भाई। तो भैया आपके मैडम जी को लेना हो गया, वो मेरे पीछे में बैठी हुई है। तो यहाँ पे देख सकते हो भाई अभी भी ये सब मतलब खुदाई का काम चल रहा है भाई, ये लोग पूरी तरीके से खुदाई में ही लगे हुए हैं। तो अभी जा रहे हैं यहाँ से काहिलीपारा साइड में, देख सकते हो फिर से इसी जाम पे आके रुकना पड़ेगा भाई अपने को भाई। ओ हो क्या ही जाम था भाई, क्या ही ट्रैफिक लगा हुआ है भाई। आज इंजीनियर्स डे है तो इंजीनियर्स लोग मतलब इतने खतरनाक वाले रास्ते को मतलब जाम करके रखा है भाई। इतने बिजी रोड को एटलीस्ट उन लोगों को जाम नहीं करना चाहिए भाई, क्योंकि ये रोड जो है ना बहुत ही ज़्यादा बिजी रहता है भाई। और भाई साहब पूछो मत, गर्मी इतना ज़्यादा लग रहा है ना भाई, ऊपर से ये ट्रैफिक भाई साहब। तो भाई आपके मतलब मेरे को पता नहीं है ऐसा चीज़ स्कूल कहाँ पे है, तो मतलब आपके मैडम जी को देने दिया है भाई मैप्स देखने, लेकिन
यही एक दुख का बात है कि उनको मतलब मैप्स देखना नहीं आता है भाई, और उनको ट्रैवल करना है मेरे साथ। मतलब समझ सकते हो कितने ज़्यादा दुविधा से जी रहा है आपका भाई। तो भैया आते आते पहुंच चुके हैं भाई लाल गणेश। तो देख सकते हो ACA जो अपना स्टेडियम है, क्रिकेट स्टेडियम, वो आपका सामने में है, पलटन बाजार भी सामने में ही है, और अपने को ढूंढना है भाई यहाँ का हाई स्कूल। भाई मतलब मैप देख देख के इतने दूर आ चुके हैं भाई कि मतलब रास्ता ही नहीं मिल रहा है मेरे को। भैया किन किन गलियों से जाना पड़ेगा भाई आज, महाकसम। मतलब आपकी मैडम जी को भी भाई मैप देखना नहीं आता है, ऊपर से रास्ते वगैरह पे फ्लाईओवर इतने ज़्यादा बन रहे भाई, तो फिर यहाँ से गली गली होके निकलना पड़ता है भाई साहब। मतलब देख रहे हो कितना ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है भाई अपने को। तो भैया मतलब गली गली क्रॉस करते करते भाई पहुँच ही चुके हैं इस साइड में। ओ भाई तो भैया अभी निकले हैं भाई, इतना ज़्यादा ट्रैफिक से अभी थोड़ा सा फ्री होके बाइक चला पा रहे हैं भाई। इतने टाइम मतलब इस तरह के से मतलब एक दो नंबर पे गियर पे चलाया भाई, अभी इतने टाइम बाद 5th नंबर गियर पे बाइक चला रहा हूँ भाई। ओहो इतना ज़्यादा गर्मी भाई, थोड़ा सा खींच है भाई। तो भैया आपके मैडम जी को घर पे रख दिए है, अभी जा रहे हैं हम भी अपने घर। तो भाई मेरे को पता है ये व्लॉग ना बहुत ही ज़्यादा छोटा व्लॉग बना है भाई, ऊपर से आपकी मैडम जी तो व्लॉग में आते नहीं, आपको पता ही है, तो उनको खींच ही नहीं पाए भाई अच्छे से, मतलब उनको ले ही नहीं पाए। तो अभी यहाँ से जा रहे हैं सीधा सीधा अपने घर। होप सो व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो यार एक लाइक कर देना। चैनल पे नए आए हो, अगर आ चुके हो तो भाई सब्सक्राइब किए बिना मत निकलना भाई, ठीक है। तो चलो चलते हैं यहाँ से घर, तब तक के लिए लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब, ठीक है। तो चलो बाय बाय।